माड़ी आसुछि बात्या दाना तार कलार रूप समुद्र उपरे अधिक प्रभावित करिछि। कारण आमे कहि परिबा जेतबेले आंचलिक पाणीपाग विभाग एवं आईएमडी पक्षरु सूचना मिलिथिला जे 24 तारिख रात्ररु 25 तारिख सकाळ मध्य भितरकनिकार ढामराई मध्य लैंडफॉल कर बात्या दाना तो तार प्रभाव आम जहाँ वास्तव में देखुलु गाँ गहली अंचल जो तलिया अंचल अच्छी से मात्रा पवनर क्षयक्षति घटी ना पवन स्वाभाविक रही किंतु वर्षा मात्रा कहवा वर्षा अधिक अधिक रही किंतु लोक मानकर जी क्षयक्षति एपर्यंत न होती किंतु ता पूर्वर समुद्र उपरे बात्या दाना तार अनेक प्रभाव पकई। विक्रम कैमेरा पर्सन विक्रम कहि समुद्र रूप देखेबे ये हूँ पेंठ बेलाभूमिर टिके आगू आसिले जो सातबाहिया पड़े सातबाही पाखे आम रहीचु देखिए पानी आम पाखक आसी अनुमान करें समुद्र रूप कौन रही कालीठू अधिक हिंस्र रही समुद्र कूल कारण काली आम देखुलु जे 12 ରୁ 13 फुट पानी उंचार आसूला किंतु आज तार गतिपथ परिवर्तन कर समुद्र आज पाखापाखि 17 ରୁ 18 फुट उंचर पानी आसूँ आम जो जगार रहीचु यही जगार आम विगत दिन में आम क्विभर मध्यम आम खबर प्रसारण करूँ जो रही जियो सिंथेटिक वाल मुझे देखा चाहिए ए कैमेरा माध्यम विक्रम को जे ये हूँ जियो सिंथेटिक वाल को सुरक्षा दूसरा प्रथम वाल जहाँ खाई जाइथिला किंतु से पर्यंत पानी आसे बोली आमे अनुमान करथिलु आमे खबर प्रसारण करथिलु ता आज सफल होईची कारण जो वाल रही से पर्यंत समुद्र पानी माड़ी आसी आ समुद्र रूप आपण संपूर्ण रूपे ए कैमेरा माध्यम देखि पारुथिबे आ सबुठ बड़ कथा है जो बालीचर ऊपर को पानी माड़ी आसुची जे समुद्र माड़ी आसुची ता केबे एठी देखा जाई नथला कारण ए पर्यंत पानी आसी नथला जे आमे कहि परिबा बात्या आज रात्र भितर जहाँ तार कला रूप अधिक अधिक देखब कि पूर्वर आम आपको अपडेट दौचु समुद्र कूल से टाइम अच्छु आ गोटे बड़ कथा हूँ बर्तमान लोक मानक पेंठ बेलाभूमि को मना कर जिला प्रशासन पक्षर स्वतंत्र भाव व्यवस्था कर पेंठ गाँ पाखर साधारण लोक मानक अटका जामतीक सांबादिक मैंने आसिले स्वतंत्र परिचय देवा पड़ुची एभली परिस्थिति सृष्टि होती आम अपेक्षा करूँ राति 4टा 5टा पर्यंत जे आरी मध्य 2टा ରୁ 5टा भितर बोधे आकलन आर जहाँ पाणीपाग कर परिवर्तन हम कारण ये जो समुद्र चित्र देखुवे आम जो अच्छु संपूर्ण निछाटिया अंचल जोटी लोक कौटा कौटी देखा जाऊना देखिपे मु कैमेरा पर्सन विक्रम को आउ थे से देखेबे जो बाली खाई आसी बाली कूल खाई कूल लंघी देखिपे कूल संपूर्ण समुद्र गर्भ को चली जाइए जे लहड़ी देखा टे विक्रम कहि लहड़ी देखा ये जो लहड़ी आसूची ये लहड़ी आम आज पर्यंत ये पेंठ बेलाभूमि देखी नु हे तो महाबात्या 1999 मसीहा महाबात्यार जड़े भाई मुझे ये आसने जड़े गाईआल भाई आम सीधा साल कथा जे समुद्र को मना होती से आसी सीधा साल कथा आम देखिलु भाई कौन आसते कौन आसते समुद्र कला रूप देखुं पलि ये पलि बुले मुझे देखे समुद्र कौन कि माति वर्षा नहीं पेंठ गाँ मुंडे प्रशासन अटकाऊँगी आप केमी आसिले ना अटकाऊँ मुझे झाड़ा बाहन पलि झाड़ा बाहन आदि कौन क्षयक्षति हुए दायी किए पलि सर तो आपड़ आसी गाई चढ़ी गाई छाड़ी कि गाई 2टा चढ़ समुद्र कला रूप आपको भय लगुनि हाँ भय तो प्रशासन एत बारंबार आपण मानक सचेतन कराउछंती तो आपण माने काहे के अबुझा होउछंती ना अबुझा नहीं गाईटा आसा कथा झाड़ा आप देखिपे जिते प्रशासन बारंबार लोक मानक सजाग करुच्ची ये जो कला रूप देखिए समुद्र कूल को न जावाई से लोक मैंने कौन ना कौटी बाहाना करी आसुँच समुद्र पाक देखापी बात्या स्थिति आपड़ जापे प्रशासन को आम बारंबार आम कहीचु कि लोक मान प्रति से जत्नवान हूँ तथापि गणमाध्यम से आम लोक मैंने सजाग करूँ कि लोक मैंने प्रशासन को बुद्धि बकलाई बाहर आसी एम समुद्र कूल बुलूँ कारण प्रशासन बारंबार चेष्टा करुच्ची कि लोक मैंने बुझा नाराज तेणुक आप संपूर्ण चित्र देखुं पेंठ बेलाभूमिर आप देखिपे ये हूँ पेंठ बेलाभूमि जोटा कि सातबाहिया को संजोग कर सातबाहिया पाखु मात्र 2 किलोमीटर डिस्टेंस रही आम कहीपर समुद्र कूल जो समुद्र गतिपथ आम कहीपर समुद्र गतिपथ उपर संपूर्ण बात्या दाना प्रभाव पकई जो भाव में स्थलपथर प्रभाव नहीं बात्या दानार तार जलपथर तार प्रभाव अधिक देखी कारण ये जो समुद्र ढेउ एभली आम के पूर्व देखी ना 1999 महाबात्यार एभली दिन आसी पारे किंतु आम बर्तमान जहाँ देखुचु यह एक समुद्र कला रूप तेज सरकार कौन व्यवस्था करिसेंती
ताहा तो समय कहब कारण ए पर्यंत जी आम सूचना पाई सरकार समस्त व्यवस्था कर लोक मान सुरक्षा तेरे लोक मैंने कौट ना कौटी अबुझा रही कारण आम जो देखुलु ये लोक मान सतर्क सरकार कर लोक बाहानाबाजी कर कौट ना कौटी समुद्र पाखु चली आसुँच तेज देखा राति 24 तारिख रात्रि मध्य 25 तारिख सकाल पर्यंत ए राजनगरवासी कौन क्षयक्षति करुच्ची बात्या दाना ता देखा बाकी रहा। केन्द्रापड़ा राजनगर सत्यप्रकाश सेठी सहित विक्रम प्रधान द कुइभर। भारतर एकमात्र परीक्षित बायोसार पृथ्वी प्रो माटी को रखे सुस्थ दिए नुआ जीवन धान पनीपरिबा और डाली जातीय फसल पाई लाभदायक अमल बढ़ाए रोग कमाए आज ही जमीरे प्रयोग करंतु। राज्यर प्रत्येक जिला और ब्लॉक पाई आमे डिस्ट्रीब्यूटर और डीलर नेउछु। जोगाजोग पाई 9937054201 नंबर को डायल करंतु। आम सह जोड़ी हेबा पाई आमकु लाइक फॉलो और सब्सक्राइब करंतु। अधिक अपडेट पाई विजिट करंतु आम वेबसाइट thequiver.in।